हिचकी क्यों आती है? एक सेकंड, अगर हिचकी कभी बंदी ना हो तो तुमने नोटिस किया होगा कभी अचानक हिचकी स्टार्ट हो जाती है। एक्चुअली हमारे बॉडी में एक मसल्स होती है डायफ्राम। डायफ्राम जब ये मसल अचानक झटके से कॉन्ट्रैक्ट करती है तो हवा जल्दी से अंदर जाती है और वोकल कॉर्ड बंद हो जाती है, तभी हिक वाली आवाज़ आती है। फास्ट खाना, ज़्यादा स्पाइसी फूड, कोल्ड ड्रिंक या बहुत ज़्यादा हंसी भी हिचकी ला सकती है। अब जब भी हिचकी आए तुम्हें इसका साइंस पता होगा। ऐसे ही अमेजिंग साइंस फैक्ट के लिए फॉलो करो साइंस बूस्टर विद शिवम।